राजस्थान में मुफ्त में मिले खांसी सिरप से मासूम की हुई मौत। राजस्थान में सरकारी अस्पताल की मुफ्त दवाई योजना पर गंभीर सवाल उठ रहे हैं। सीकर और भरतपुर में पहले भी मामले सामने आए थे। अब भरतपुर जिले के वैर क्षेत्र में 2 साल के बच्चे की मौत हो गई है। परिजनों का आरोप है कि सरकारी अस्पताल से दी गई खांसी सिरप पीने के बाद बच्चे की तबीयत बिगड़ी। बच्चे को जयपुर के जेके लोन अस्पताल ले जाया गया, लेकिन इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। लगातार सामने आ रहे मामलों से इस योजना और दवाइयों की गुणवत्ता पर बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है।